दोस्तों ये एम्पलीफायर आया है 700 एक्सचेंजर का कंपनी का है। और इसमें ये दिक्कत ही क्या है कि कस्टमर कह के गया था कि आवाज़ जो है फटी से आ रहा है और कम आ रहा है। इनको मैं लाइट दे करके हम देख लेते हैं इसमें आवाज़ कैसी आ रही है। दोस्तों मैं इनमें लाइट दे चुके हैं, एक बार आगे से दिखा दीजिए। और वॉल्यूम हमें वॉल्यूम दे रहे हैं। तो दोस्तों इनमें आवाज़ ऐसी आ रही है, तो इनको हम सही करेंगे। पहले हमको ड्राइवर बोर्ड को हम देखेंगे कि ड्राइवर बोर्ड में ही गड़बड़ होगा, और इसके बाद फिर आगे हम चेक करके हम बता देंगे कि दोस्तों ये जो है रजिस्टर यहाँ ब्लैक जैसा दिख रहा है, पूरा काला काला है, ये दिख रहा होगा। ये पूरा जल चुका है। यहाँ पर रजिस्टर लगी होती है 10 ओम का रजिस्टर लगे होते हैं। पहले इनको हम जो ये ट्रांजिस्टर हम चेक कर लेंगे। ट्रांजिस्टर शायद कम उड़ता है, लेकिन लोड की वजह से ये उड़ गया है। पहले इनको हम चेंज करेंगे, ठीक है। तो ये रजिस्टर हमने निकाल चुकी है। इस जगह पर 10 ओम का रजिस्टर लगा हुआ रहता है, और हम रजिस्टर हम निकालेंगे। पहले यह जगह हम साफ कर लेते हैं इसको। और 10 ओम का रजिस्टर हम यहाँ से लेंगे। ये रजिस्टर हमें निकाल लिए। 1 वाट का रजिस्टर है, जिसमें इसमें कलर कोड है, भूरा है, डबल ब्लैक है और गोल्डन है। ये 10 ओम का रजिस्टर है। इसको हम पहले लगा लेते हैं, तो कि सोल्डिंग करेंगे तो सोल्डिंग मेरा अच्छा तरीका से लग जाएगा। दोस्तों ये जो है रजिस्टर हम लगा चुके हैं। इनको एक बार जो है लाइट दे करके चेक कर लेते हैं। लाइट हम दे चुके हैं। तो आवाज़ भी अभी भी क्लियर नहीं हुआ है। और इनको जो है ऑडियो जो किट है वॉल्यूम वाला, इनको हम खोलेंगे आगे से। दोस्तों ये जो है ये वायर 2 गो टूट चुका था, तो इनको वायर को पहले हम कनेक्ट कर लेते हैं। इनके बाद जो फिर आगे हम देखेंगे। वायर जो है काफ़ी कमज़ोर है, और ये किट जो है इधर उधर हिलता है तो वायर टूट जाता है, कमज़ोर हो चुका है। तो ये वायर हम पहले कनेक्ट कर लेते हैं। ये वायर जो है ये वायर बेस का है, जो कि बेस इस साइड से आया है। बेस वाला पिनों पर हम कनेक्ट कर लिए हैं। और ये है माइनस वोल्ट है, माइनस। देखिए ये वायर जो है माइनस वोल्ट यहाँ से आया है, यहाँ से यहाँ देखा यहाँ से आया है। और इसके बाद जो है और वायर जो है ये भी टूटने ही वाला है। इसको हम निकाल करके ही कनेक्ट कर लेते हैं। ये देखिए ये मात्र एक ही वायर लगा हुआ था। तो ये सब वायर यदि हम अभी नहीं कनेक्ट करके जोड़ेंगे तो फिर बाद में हम एम्पलीफायर तो सही कर लेंगे। बाद में एक गिरी हिलेगा डोलेगा बजते समय तार टूट जाएगा। तार टूटेगा तो एक दूसरे का चिपक जाएगा, तो फिर भी फॉल्ट हो सकता है।
इसलिए पहले हम कनेक्ट अच्छा तरीका से कर लेते हैं पहले। दोस्तों वायर तो हम कनेक्ट कर चुके हैं, इनको जो है पहले हम यहाँ वापस फिट कर देते हैं इस जगह पर। आप देखो दोस्तों, ये किट जो है इनमें हम चेक करेंगे कि इसमें इनमें दिक्कत ही क्यों आ रहा है और आवाज़ क्यों फटी सी आ रही है, इनमें चेक करेंगे लाइट दे करके। हम लाइट हम दे चुके हैं। दोस्तों अभी भी मेरा एम्पलीफायर सही नहीं हुआ है, तो इनको जो है हम ये बोर्ड में है जो है वॉल्यूम वाला जो किट जो है, इनमें से हम चेक करेंगे कि इनमें से कोई रेजिस्टेंस जो है दिक्कत आ सकती है, जो कि वैल्यू जिसका कम हो जाएगी तो आवाज़ जो फटी सी आ सकती है, आवाज़ उतना वेट नहीं पुराएगी। तो इनमें से ही चेक करेंगे। ज़्यादातर देखिए अक्सर करके यहाँ जो है ये रेजिस्टेंस 330 kV का, ये यदि इसका वैल्यू कम जाएगा तो इसमें भी आवाज़ घट जाता है, आवाज़ उतना नहीं पुराता है। और ये जो है दोस्तों ये रेजिस्टेंस जो है 1 मेगा ओम्स का है, 1 मेगा ओम्स का रेजिस्टेंस है। इनका भी वैल्यू यदि कम जाएगी तो यहाँ 2 ओम्स मेगा ओम्स लगी है 2 रेजिस्टेंस, इनको पहले बदल के देखेंगे। यदि इसका वैल्यू कम जाएगी तो आवाज़ फटी सी आ सकती है और आवाज़ में वेट नहीं पूरेगी, तो इनको पहले हम बदल के देख लेते हैं। दोस्तों ये हम रेजिस्टेंस निकाल चुके हैं, इसके जगह पर हम न्यू लगाएंगे, इसको फिर रख लिए यहाँ पर, न्यू लगाएंगे। ये देखिए रेजिस्टेंस 1 मेगा ओम्स का यहाँ है, इनको हम नया लगा देते हैं। तो इसके बाद हम चेक करेंगे आवाज़ में क्लियर आया है कि नहीं आया है। तो ये रेजिस्टेंस तो हम लगा चुके हैं और इसके बाद हम फिर हम लाइन भी हम दे चुके हैं। आवाज़ देकर हम देखते हैं आवाज़ मेरा बना है कि नहीं बना है। तो ये एम्पलीफायर जो है मेरा कंप्लीट हो चुका है, इनको हम सही पूर्वक हम सेटिंग कर देंगे। और ये वीडियो हमको आपको यदि अच्छा लगेगा तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा दोस्तों। फिर अगले वीडियो में हम फिर मिलेंगे।